अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। मैं एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल शान से क्रिकेट में। जी यहाँ पर मैं मौजूद हूँ शारजा ग्राउंड में और यहाँ 2 सेमीफाइनल कवर कर चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। दोनों की वीडियो यहाँ आ जाएंगी आई बटन में। काफ़ी शानदार सेमीफाइनल हुए और अब होने जा रहा है जी फाइनल। और मेरे साथ मौजूद है जी आबान स्पोर्ट्स के ओनर अवैस भाई। अवैस भाई आप कैसे खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आपको करेक्शन कर दूं, ये थाना ग्राउंड है सर, आपने कहा शारजा ग्राउंड। ओ माजरत के साथ ये देखें जी हमारे सीनियर है, इसी तरह हमें हमारी रहनुमाई करते हैं जी। मैं शारजा ग्राउंड में नहीं थाना ग्राउंड में मौजूद हूँ, जो कि थाने के बिल्कुल बैक साइड पर मौजूद है और काफ़ी मशहूर ग्राउंड है। तो अवैस भाई मैं पूछना चाहूँगा जी सेमीफाइनल हुए, काफ़ी दिग्गज टीमें थी, काफ़ी तगड़ी टीमें थी, अब आए हैं जी फाइनल में, तो आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? फाइनल भी जी पूरी उम्मीद है कि अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि दोनों टीमों में काफ़ी अच्छे और तगड़े प्लेयर मौजूद है। स्पेशली MF स्पोर्ट्स अपने लोकल प्लेयर्स पर मुश्तमिल है, काफ़ी बेहतरीन उन्होंने खेल का मुजाहरा किया। दूसरी तरफ लियाकत भाई जो बलोच 11 है माशाल्लाह, उसमें सारे तकरीबन कराची के बड़े बड़े नाम खेल रहे हैं। शौकीन क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा यहाँ पर माहौल है, उम्मीद है बड़ा अच्छा फाइनल होगा दोनों टीमों का। इंशाल्लाह जी। अब से बस कुछ ही देर में फाइनल स्टार्ट होने जा रहा है। एक ही दिन में 2 सेमीफाइनल, 1 क्वार्टर फाइनल और फाइनल। बड़ी बात है ये जी। इंतज़ामिया के लिए आप कुछ कहना चाहेंगे जी अवैस भाई? बिल्कुल भाई, इंतज़ामिया के लिए जितनी भी तारीफ़ की जाए उतना ही कम है, क्योंकि नाइट क्रिकेट में आसान नहीं होता है यार, राब्ते करना, ये वो मैचेस करवाना। बिल्कुल, क्योंकि खासकर लास्ट टाइम ना हर किसी के, हर टीमों के हर जगह मैचेस हो रहे होते हैं। और सबसे बड़ी बात कि आज चांद रात है जी, चांद भी नज़र आ चुका है। बिल्कुल। तो सब यानी यकीन करें अपनी अपनी ईद की शॉपिंग तैयारियों में लगे हुए होते हैं, लेकिन फिर भी इंतज़ामिया को सलाम है। और ये क्रिकेट दोस्त जी पूरा ग्राउंड भरा हुआ है, इसके हवाले से क्या कहना चाहेंगे अवैस भाई? माशाल्लाह देखो, एक तो चांद रात है, लोग अब कोई टाइम है पास है नहीं, सब ग्राउंड ख़त्म हो चुके हैं। ये वाइड जगह जहाँ पर फाइनल चल रहा है, तो लोग काफ़ी तादाद में आए हुए हैं इस मैच को एंजॉय करने के लिए। ठीक है जी, फाइनल भी बड़ा ज़बरदस्त होगा इंशाल्लाह जी। फाइनल अब से कुछ ही देर में आपकी स्क्रीन पर होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। कमेंट कर देना ज़रूर कि फ़ाइनल कौन सी टीम जीतेगी, MF स्पोर्ट्स या बलोच 11। तो आपसे मिलते हैं कुछ ही देर में टॉस के मनाजिर के साथ। तमाशाई मौजूद है, देखें पूरा फाइनल एंजॉय कर रहे हैं। सेमीफाइनल भी देखा आप लोगों ने? बिल्कुल। अभी फाइनल में कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? याया वाले या बलोच 11 को। बलोच 11 है जी, माशाल्लाह से जी। बस एक ही तल्ला, बाकी बात खत्म। ओहो क्या बात है, तला अफरीदी ने कमाल कर दिया जी। और भी माशाल्लाह साइकिन मौजूद है। आप लोग किसको सपोर्ट कर रहे हैं जी? बलोच 11 भाई। ये देखें जी, ये क्रिकेट का शौक है, इस बच्चे को जरूर जिद करके आया होगा ये। ऐसा ही है। आप लोग कौन सी टीम से? बलोच 11 जी। और यहाँ से भाई मौजूद है हमारे, काफी दूर से सिर्फ बलोच 11 के भाई या बल्दिया के लिए जी। माशाल्लाह। आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? बलोच 11 जी। आप सर? मेहनत करी जो टीम मेहनत करे, क्या बात है जी। और यहाँ पर भी हमारे भाई मौजूद है जी। आप लोग कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हो? बलोच। आपका तो बाहर हो गया जी अभी। बलोच 11 जानी, आप लोग भी क्रिकेट देखने हैं माशाल्लाह। कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हो? बलोच 11 जी। बलोच 11 यहाँ पर अपने झंडे गाड़ चुकी है जी। आप लोग भी बलोच 11 यहाँ पर भी हमारे साथ भाई मौजूद है। आप लोग सर? MF स्पोर्ट जी। नासिर मसूद के फैन भी यहाँ पर मौजूद है जी। बलोच 11। आप लोग भाई? बलोच 11 भाई। ये देखें जी भाई, एक आए हमारे साथ चैनल सब्सक्राइब करने, अभी इनको चैनल सब्सक्राइब करके देते हैं जी। और दिखा दे भी साथ साथ। क्या नाम है भाई आपका? अबू बकर आए हैं जी हमारा चैनल सब्सक्राइब करने, और इनको हम देते हैं अभी चैनल सब्सक्राइब करके देते हैं माशाल्लाह से। ये जी देखें भाई आए हैं हमारे अबू बकर भाई, उनके साथ पीछे एक और भाई मौजूद हैं जी। ये चैनल सब्सक्राइब कर दिए जी। ये शान से क्रिकेट, ये लगा के देता हूँ जी। शान से। आपका क्या नाम है जी? गुलाम सरवर भाई आए हैं जी चैनल सब्सक्राइब करवाने जी। शान से क्रिकेट, क्या बात है जी। ये हमारे भाई हैं, स्पोर्ट्स दोस्त होने का सबूत दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं आपके भाई को। आप लोग भी इसी तरह जी जाके यूट्यूब पे सर्च करें शान से क्रिकेट और चैनल को सब्सक्राइब कर दें जी। बहुत शुक्रिया जी। नाम लिखवाने आए जी हमारा, आप चैनल का नाम लिख के देते हैं इनको। चैनल का नाम शान से क्रिकेट। शान से क्रिकेट जी, शान से क्रिकेट जी। एक और भाई आए हैं जी हमारे साथ। आपका क्या नाम है जी? कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? बलोच 11 यार। इस ग्राउंड में बलोच 11 ने अपने झंडे गाड़े हैं। और साथ ही साथ हम ये भी देखते चले फाइनल का टॉस भी होने वाला है, तो जल्दी से आपका चैनल सब्सक्राइब करता है। ये बलोच 11 में तो सारे पठान हैं। सारे कराची में जी, MF स्पोर्ट्स में पठान है। और भी भाई लेके आए जी। आपका क्या नाम है जी? भाई इधर भी सर एहसान अली जी आए हैं चैनल सब्सक्राइब करने जी। बहुत बहुत शुक्रिया जी आप लोगों का। आप लोगों की मोहब्बत है जी।
आप लोग चैनल सपोर्ट कर रहे हैं। इसी तरह जी सब्सक्राइब किया है, वीडियो भी देखनी है आप लोगों ने। ये वीडियो आएगी इंशाल्लाह यूट्यूब पे कुछ ही दिनों में। और ये भाई आप लोग कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? बलोच इलेवन। बलोच, आप भी चैनल सब्सक्राइब करना है। ये जी भाई आपका क्या नाम है जी? फैसल भाई आए जी चैनल सब्सक्राइब करवाने। और माशाल्लाह से जी यहाँ पर सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं हमारे, और साथ साथ मोहब्बत भी मिल रही है हमारे भाइयों से। तो ये शान से क्रिकेट जी चैनल, आप भी जी यूट्यूब पे जाके ये नाम सर्च करें और चैनल सब्सक्राइब लाजमी करें जी। बहुत शुक्रिया। आया 1 मिनट आया। शाब, ये जी शाब भाई हैं हमारे, लेकिन इनका नेट थोड़ा स्लो है लेकिन आए हैं जी चैनल सब्सक्राइब करने। और वहाँ पर भी टॉस होने वाला है, तो चलते हैं अभी टॉस की। और शाह भाई भी आए जी हमारे साथ। शाह भाई का जो नेट है काफ़ी स्लो चल रहा है। और ये जी यहाँ पर और भी प्लेयर हमारे साथ मौजूद हैं। भाई आप लोग किसको सपोर्ट कर रहे हो? MF स्पोर्ट्स। सरवर भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं? चले जी, ये फाइनल का टॉस होने जा रहा है। जहांगीर अमीन लासी हमारे साथ मौजूद हैं, और एक तरफ MF स्पोर्ट्स के कैप्टन फारूक ज़ेरी, दूसरी तरफ बलोच 11 के ओनर लियाकत बलोच। जी जहांगीर भाई, टॉस होगा, 4 ओवर का मैच होगा फाइनल। ये ठीक है जी। कॉल आ जाएं बस। कौन कॉल कर रहा है जी टॉस के लिए? 2 है। फारूक भाई कॉल करेंगे जी। और ये सिक्का उछला कॉल किए जी फारूक भाई ने, और खुद आया जी बलोच 11 के। जी वो उसमें बता रहा था जी, बलोच 11 के कैप्टन ओनर जो है लियाकत बलोच। टॉस जीतकर आप क्या करना चाहेंगे? बैटिंग करेंगे फर्स्ट, कोई ख़ास वजह? आप लोग अभी टारगेट चेस किया काफ़ी अच्छा, तो मेरा ख्याल ये था कि आप चेस करते। पहले बैटिंग करेंगे जी। कितना सोचा है, कितना टारगेट लगाएंगे 4 ओवर में? 4 ओवर में 100 करेंगे। 4 ओवर में 100 रन करेंगे जी। बेस्ट ऑफ लक है आपको बलोच भाई, लियाकत बलोच। दूसरी तरफ MF स्पोर्ट्स के कैप्टन फारूक भाई। फारूक भाई 4 ओवर में कितना रोकेंगे? इंशाल्लाह 30-40 करें। बहुत तो 100 तो उसने बहुत बोल दिया। बोले खुद तो क्रिकेट खेलो जानो, फिर बताओ कि 100 रन क्या। चले जी, यहाँ पर मुकाबला अच्छा। फारूक भाई ने कह दिया है कि 60-70 पर रोकेंगे। और ये आवाम मौजूद है जी। भाई किसको सपोर्ट कर रहे हो सब? MF बलोच 11। कुछ ही देर में फाइनल स्टार्ट होने जा रहा है जी। काफ़ी धमाकेदार फाइनल होगा बलोच 11 और MF स्पोर्ट्स का। और हमारे साथ एक ख़ास मेहमान आए हैं, आपको उनसे मिलवाते हैं जी। 1 मिनट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। हमारे साथ मौजूद हैं यूनस भाई टिकटॉकर, जो कि हबचोकी के काफ़ी नामी ग्रामी और काफ़ी स्पेशल शख्सियत हैं। यूनस भाई कैसे आप? खैरियत से? तबीयत ठीक है आपकी? यार अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए आप खैरियत से होंगे? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है, यूनस भाई के जो अशार है ना वो काफ़ी मशहूर है। तो यूनस भाई आप कुछ अल्फाज लेके आए आज मेरे लिए? जी बिल्कुल। जी सुनिएगा इरशाद। उम्मीद ना कर इस दुनिया में किसी से हमदर्दी की, क्या बड़े बात। प्यार से जख्म देते हैं शिद्दत से जाने वाले। आए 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 यूनस भाई। तो जी यूनस भाई की टिकटॉक आईडी है। यूनस भाई टिकटॉक आईडी बता दें अपनी। यार मेरी टिकटॉक की आईडी है सोहेल बलोच, उसे जाके सब्सक्राइब करें और शान भाई को भी सब्सक्राइब करें। तो इसी के साथ मैं अब आप लोगों को लेके चलता हूँ फाइनल की तरफ। यूनस भाई बहुत शुक्रिया आपका, आप वीडियो में आए, बहुत खुशी का इज़हार है मेरे लिए। तो चलते हैं अभी फाइनल की तरफ, आप लोग को फाइनल। जी हाँ, शानदार थाने वाले ग्राउंड पर शानदार फाइनल MF स्पोर्ट्स बमुकाबला बलोच 11। बलोच 11 की जानिब से सलामी जोड़ी याया बल्दिया और दूसरी जानिब तला आफरीदी सेमीफाइनल के हीरो। और वहां पर MF स्पोर्ट्स की जानिब से पहले बॉलर पहला ओवर करेंगे आसिफ मरी। ग्राउंड जी खचाखच भर चुका है आवाम से। आवाम स्पोर्ट्स दोस्त होने का सबूत देती हुई फाइनल की पहली बॉल याया आफरीदी, याया बल्दिया सामना करेंगे समीर मरी का। समीर तो आसिफ दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और पहली बॉल पर गगन जुम्पी छक्का याया बल्दिया की जानिब से आसिफ मरी को। जी हाँ, काफ़ी हाई स्कोरिंग फाइनल देखने को मिलेगा आप लोगों को। 11 की पूरी टीम कराची के काफ़ी नामी गिरामी प्लेयरों से भरी पड़ी है। और दूसरी तरफ लोकल टैलेंट अंडरडॉग नासिर मसूद अपनी टीम की क़यादत कर रहे हैं MF स्पोर्ट्स की।
आसिफ मरी दूसरा बॉल करेंगे जी याया को, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की एक और शानदार शॉट और एक और शानदार छक्का। जी हाँ, 2 बॉलों पर लगातार 2 छक्के। जी हाँ, मैं पहले बताता चलूं, काफी हाई स्कोरिंग, इंटेंसिफाइंग, इलेक्ट्रीफाइंग और इंटेंस फाइनल देखने को मिलने वाला है आप लोगों को। मरी सामना करेंगे याया बल्दिया, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और काफी अच्छी स्लोअर 1 बॉल की वहां पर, और याया बल्दिया जो कि 2 बॉलों पर 2 छक्के लगा चुके हैं, तीसरी बॉल डॉट होने पर अपनी नाखुशी का इजहार करते हुए वहां पर काफी नाखुश है जी। तीसरा बॉल डॉट कैसे हो गया जी। आसिफ ओवर का चौथा बॉल करेंगे जी याया बल्दिया को, आसिफ दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की काफी शानदार बॉल, काफी अच्छी पुल शॉट, काफी अच्छा हुक खेला जी, और यहाँ पर छक्का मिलेगा जी। 6 रन, 4 बॉलों पर 3 छक्के लगा चुके हैं याया बल्दिया जी। एनके असच्चा का ब्रांड हाथों में ली याया बल्दिया को, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की काफी शानदार शॉट वहां पर। जी हाँ, घुटना टेक तमाशा देख, 4 रन के लिए बॉल बाउंड्री लाइन से बाहर। काफी धमाकेदार फाइनल का धमाकेदार पहला ओवर जारी हो सारी जी, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी जारी है बलोच 11 के बैटर याया को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर आउट हो सकते हैं जी, और काफी कैच गिरा दिया, और यहाँ पर हाजी मुमताज कलंदरानी के ओनर ने यहाँ पर कैच गिरा दिया। एक सादा सा कैच, या ये कैच गिरा है या फाइनल गिरा है, अब से कुछ ही देर में पता चले। ओवर के इख्तिताम पर बलोच 11 का पहाड़ जैसा जहाज की रफ्तार से बढ़ता हुआ स्कोर 27 रन बिना किसी विकेट के नुकसान। एक बार फिर से बॉल करेंगे जी तला आफरीदी को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और काफी शानदार शॉट, ओ दूसरा कैच जी मैच का। हाजी मुमताज बॉल बिल्कुल खो चुके थे और बॉल 1 बाउंस ओवर द रोप, 4 रन के लिए बाउंड्री लाइन से बाहर। दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की क्रॉस की और यहाँ पर लेग साइड की जाने पीछे फील्डर मुइन मौजूद, काफी अच्छी फील्डिंग, सिर्फ और सिर्फ 1 रन का इजाफा। बॉल करेंगे जी बलोच 11 के डेंजरस बैटर याया बल्दिया को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की आय हाय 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 पटाखा। जी हाँ, एक और छक्का याया बल्दिया के बल्ले से। याया बल्दिया जो कि सेमीफाइनल में खामोश थे, फाइनल में जोहर दिखाते हुए जी भरपूर अंदाज से अपने बैटिंग के। एक बार फिर से दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और काफी अच्छी स्लोअर 1 वहां पर, काफी अच्छा चेंज ऑफ पेस और बीट किया वहां पर याया बल्दिया को। 9 बॉलों पर 30 रन बना चुके हैं, सामना करेंगे यासिर का, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया और यहाँ पर लो फुल टॉस करना चाह रहे थे, लेकिन यहाँ पर घी और साथ में शक्कर। जी हाँ, फुल टॉस ऊपर से 9 बॉल, फ्रीड का छक्का। भाई यहाँ पर काफी महंगा ओवर साबित हो रहा है जी एमएफ स्पोर्ट्स के लिए। यासिर का फ्रीड बॉल, सामना करेंगे याया बल्दिया, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर लेग साइड की जानिब खेल दिया है, पीछे फील्डर आसिफ मरी मौजूद, काफी शानदार फील्डिंग और सिर्फ 1 रन का। तलहा आफरीदी को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और शॉट है जी, क्या बात है जी। आया आफरीदी, तलहा आफरीदी कराची से आया जी और यहाँ छक्कों की बारिश कर रहा है थाने वाले ग्राउंड में। 2 ओवर्स के इख्तिताम पर बलोच 11 का जहाज की रफ्तार से बढ़ता हुआ पहाड़ जैसा स्कोर 54 बिना किसी विकेट के नुकसान। दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और काफी शानदार स्लोअर 1 बॉल की, यहाँ पर पीछे फील्डर अमजद मौजूद, फंबल किया है लेकिन दोनों बैट्समैन काफी रिलैक्स, क्योंकि पहाड़ जैसा स्कोर हो चुका है और यहाँ पर सिर्फ 1 रन मिलेगा। एक बार फिर से बॉल करेंगे जी याया को, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की स्लोअर 1 बॉल की थी वहां पर, नासिर मसूद बॉल के पीछे दौड़ते हुए, लेकिन आउटफील्ड काफी तेज, बॉल बाउंड्री लाइन से बाहर, 4 रन के लिए जी। कोई भी बॉलर ऐसा नहीं अब तक
जो याया बल्दिया के बल्ले से बच चुका। बल्दिया जी सामना करेंगे मोइन का। मोइन दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, और यहाँ पर काफी शानदार बॉलिंग, और यहाँ पर रनआउट का भी चांस मिस, और यहाँ पर कैमरामैन भी बाल बाल बचा जी। एक ही बॉल पर सब कुछ देखने को मिल गया जी। कैच, बाल बाल बचे, रनआउट, बाल बाल बचे, और यहाँ पर कैमरामैन भी बाल बाल बचा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 1 रन का। मोइन दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, आए हाय हाय हाय, एक और बॉल गुम जी, एक और बॉल गुम। काफी शानदार छक्का वहां पर तला अफरीदी के फेवरेट जोन में बॉल की थी मोइन ने, और तला अफरीदी ने बॉल को बिल्कुल ना बख्शा, और इसी के साथ छक्का रसीद किया वहां पर मोइन को तला अफरीदी ने। मोइन एक बार फिर से बॉल करेंगे जी तला को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, आए हाय हाय हाय, क्या बात है जी। एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी, पहला छक्का खाया, उसके बाद एक और छक्के के लिए दावत दी। तला अफरीदी ने वो दावत कबूल की और 2 छक्के लगा दिए जी लगातार। मोइन एक बार फिर से बॉल करेंगे तला को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, और यहाँ पर काफी अच्छी बॉल, काफी अच्छी बॉल वहां पर डॉट किया जी। 3 ओवर्स के इख्तिताम पर जी बलोच 11 का स्कोर माउंट एवरेस्ट पहाड़ जैसा हो गया जी। 74 स्कोर बगैर किसी विकेट के नुकसान पर 3 ओवर्स के इख्तिताम कर रहे हैं मुमताज कलंदरानी। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, और यहाँ पर पहली ही बॉल पर झटका दे दिया है जी याया बल्दिया को हाजी मुमताज ने। काफी शानदार बॉल वहां पर हाजी मुमताज की जानिब से। ओल्ड इज गोल्ड आपने सुना था जी, आज देखिए दूसरी बॉल करेंगे तला अफरीदी को। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, आए हाय हाय, क्या बात है जी। जैसा नाम वैसा काम, तला अफरीदी रुकने का नाम नहीं ले रहे जी। तीसरा बॉल करेंगे हाजी मुमताज। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, आए हाय, क्या बात है जी। ये तो उनका फेवरेट जोन है। यहाँ पर आपने बॉल की, वो आपको आंख बंद करके छक्का मारेंगे यहाँ पर जी। 2 छक्के लगातार लगा चुके हैं जी हाजी मुमताज। चौथा बॉल करेंगे। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, ओ काफी अच्छी बॉल यहाँ पर, लेकिन बाल बाल बचे जी। कमेंटेटर अली अकबर बडोल जी मौजूद हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया था कि आउट हो गए, लेकिन बाल बाल बचे वहां पर। तला अफरीदी 2 बॉलें बचाई हैं, 2 बॉलों पर छक्के खाए हैं हाजी मुमताज ने। 5वां बॉल करेंगे जी अपने ओवर का। दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, क्या बात है जी, बना के दे रहे हैं जी नवाला, और यहाँ पर हजम किया तला अफरीदी ने छक्का लगाकर। की प्रेडिक्शन सच साबित होती हुई। दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की, और अच्छा स्लोअर वन डॉट कर दिया है जी। यहाँ पर 90 प्लस स्कोर हो चुके हैं। अभी तो बताते हैं आपको जी 4 ओवर्स के इख्तिताम पर इन बल्लेबाजों ने जी 94 रन का टारगेट सेट किया है जी। लियाकत बलोच पहले ही बोल चुके थे कि 100 टच करेंगे जी, और ऐसा ही हुआ। 94 रन का टारगेट दिया 4 ओवर्स में बलोच 11 की टीम ने। एमएफ स्पोर्ट्स रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी, मेरे साथ 2 अजीज शख्सियत बलोच 11 के 2 प्लेयर जो कि जूनियर हैं इस वक्त। अख्तर भाई हैं वैसे सीनियर, अभी जो टीम है उसके लिहाज से जूनियर बोला है। दूसरी तरफ मुन्ना लेफ्टी। तो यार आप लोगों की टीम ने 4 ओवर में 94 रन का पहाड़ जैसा टारगेट सेट किया। आप लोग क्या बोलना चाहोगे इसके लिए यार? भाई पार्ट ऑफ क्रिकेट है, भरोसा नहीं, अगला टीम भी अच्छा है। अच्छा, अभी भी इनको डर है कि यार ये 94 रन चेस ना हो जाए। क्यों? इसकी वजह है जी नासिर मसूद। उन्होंने हपचोकी में अपना नाम बनाया, अपनी इज्जत कमाई है सिर्फ और सिर्फ अपनी बैटिंग के जौहर दिखाकर, और अब सारी जिम्मेदारी उनके कंधों पर है। जैसा कि आपने सुना इनकी ज़ुबानी क्रिकेट है, और राशिद मुराद पहले ही बोल चुके हैं जी क्रिकेट जो है वो गिरगिट है, तो किसी भी तरफ रंग बदल सकती है। अब से कुछ ही देर में अब सेकेंड इनिंग्स स्टार्ट हो जाएगी जी। आप लोग फाइनल को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अख्तर भाई आप कुछ कहना चाहेंगे जी? इंशाल्लाह जी, आप लोगों से मिलते हैं सेकेंड इनिंग्स में। शानदार फाइनल का शानदार टाकरा जारी हो सारी। बलोच 11 ने पहले बल्लेबाजी करके 4 ओवर्स में 94 रन का टारगेट सेट किया है एमएफ स्पोर्ट्स के बल्लेबाजों के लिए। सलामी जोड़ी नासिर मसूद फारूक जरी। सीमा बॉल करेंगे नासिर को। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, और काफी शानदार बॉल यहाँ पर। बहुत तेज रफ्तार से बॉल की जी। जिस तेज रफ्तार से बलोच 11 के बल्लेबाजों ने स्कोर बनाया, उसी तेज रफ्तार गेंद से स्टार्ट लिया है सीमाब ने जी। सीमाब एक बार फिर से बॉल करेंगे नासिर को। दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की, आए हाय,
नासिर मसूद के हाथ बिल्कुल बांध कर रख दिए हैं जी। और सीमा फाइनल में इतनी तेज रफ्तार से बॉल कर रहे हैं जी, याया बल्दिया के महफूज हाथों से भी बॉल छलक कर निकल रही है जी। लेजेंडरी फारूक ज़ेरी को दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की क्या बात है जी, शॉट खेला है और यहाँ पर काची काफी अच्छा एफर्ट था तला अफरीदी की जानिब से, लेकिन बॉल बाउंड्री लाइन से बाहर। 6 रन के एक बार फिर से बॉल करेंगे जी फारूक ज़ेरी को दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की आए है लूज बॉल थी जी, शॉट अच्छी खेली लेकिन ग्राउंड शॉट, सिर्फ और सिर्फ 1 रन का इजाफा। नासिर मसूद को दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर पंजा। जी हाँ, काफी अच्छी बॉलिंग कर रहे थे वाइड बॉल के साथ 4 रन। जी हाँ, काफी गंदी बॉल की वहां पर सीमाब ने 5 रन का तोहफा दिया है नासिर मसूद की टीम एमएफ स्पोर्ट्स जी। सीमा बॉल करेंगे नासिर को दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर इंजर्ड कर दिया है जी मेन एम्पायर जहांगीर अमीन लासी को। काफी अच्छी शॉट थी, बॉटम लगा और इसी के साथ सिर्फ 1 रन का इजाफा। फारूक ज़ेरी को दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की काफी शानदार बॉल जी, काफी शानदार बॉल, बिल्कुल समझ ना पाए वहां पर फारूक ज़ेरी। और इसी के साथ पहले ओवर के इख्तिताम पर 14 रन हुए हैं जी, 80 रन दरकार है, 18 बॉल बिना किसी विकेट के नुकसान। 18 बॉलों पर बकाया 80 रन दरकार जी। अदनान सामना करेंगे नासिर मसूद, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर काफी शानदार शॉट, काफी अच्छी फील्डिंग वहां पर तला अफरीदी की जानिब से। यकीनन ये कैच हो सकता था लेकिन उन्होंने फुटबॉलर का मुजाहरा किया जी और वहां पर 4 रन बचाए अपनी टीम के लिए। अदनान बॉल करेंगे जी फारूक को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की ओ बोल्ट, क्या बात है जी, चलता गया यहाँ पर अदनान ने फारूक ज़ेरी को। इसी तरह पहली विकेट का नुकसान हुआ जी एमएफ स्पोर्ट्स की टीम को। फारूक ज़ेरी एमएफ स्पोर्ट्स के लिए हम सामना करेंगे अदनान का, बॉल की अदनान ने और काफी शानदार बॉल वहां पर ग्राउंड शॉट, सिर्फ और सिर्फ 1 रन का इजाफा होगा जी। अदनान दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की काफी तेज तर्रार बॉल जी, बिल्कुल समझ ना सके वहां पर नासिर मसूद और सिंगल भी नहीं लिया जी, बिल्कुल डॉट किया वहां पर अदनान ने। एक बार फिर से बॉल करेंगे जी नासिर को, दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया, बॉल की क्या बात है जी, छक्का, बहुत अच्छा शॉट लगाया, फ्लिक किया जी लेग साइड की जाने, पहला छक्का इनिंग्स का नासिर मसूद के बल्ले से। अदनान दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की ओ क्या बात है जी, बॉटम हैंड इज ऑन द प्ले नाउ, काफी शानदार शॉट वहां पर जी, लगातार दूसरा छक्का लगाया अदनान को नासिर मसूद ने। तीसरा ओवर करने आए जी तला अफरीदी, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, फुल टॉस बॉल, पीछे फील्डर मौजूद, कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया कैच लेने में वहां पर, क्योंकि ये फाइनल 1 साइडेड हो चुका है जी। नाजरीन बताता चलूं आपको 94 रन के ताक़ुब में एमएफ स्पोर्ट्स के बल्लेबाजों का बल्ला खामोश और यहाँ पर हवा में खेल दिया है, नीचे फील्डर आते हुए इमदाद और काफी शानदार कैच। इसी तरह सारी उम्मीदें खत्म हो गई हैं जी फाइनल की। नासिर मसूद पवेलियन की तरफ रवाना, भी गैर सरकारी नताइज जारी हो चुके हैं जी फाइनल के। याया बल्दिया की टीम बलोच 11 ले उड़ी है जी फाइनल की ट्रॉफी। तला अफरीदी दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, फुल टॉस बॉल, छक्का लगा दिया जी वहां पर हाजी मुमताज ने। हाजी मुमताज एक बार फिर से सामना करेंगे जी, दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की और यहाँ पर बॉल कर दिया जी हाजी मुमताज को, अपने छक्के का बदला लिया तला अफरीदी ने। नए आने वाले बल्लेबाज फारूक ज़ेरी सामना करेंगे जी, दौड़े और यहाँ पर बिल्कुल मुकम्मल बीट किया जी फारूक, सॉरी ज़हीर लेफ्टी है जी नए आने वाले बल्लेबाज माजरत के साथ। और इस तरह ये फाइनल मैच बलोच 11 तला दौड़ते हैं एम्पायर को क्रॉस किया, बॉल की काफी शानदार बॉल और इसी के साथ जी फाइनल यहाँ पर इख्तिताम पजीर हुआ और इसी साथ
फाइनल अपने नाम किया है जी याया बल्दिया ने। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये था जी शानदार फाइनल जो कि हुआ थाने वाले ग्राउंड पर, और फाते टीम के एक शानदार प्लेयर जो कि एक कमान संभाली हुई थी अपनी टीम की, याया बल्दिया मेरे साथ मौजूद है। याया भाई सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी, ये फाइनल आपने अपने नाम किया। और मैं पूछना चाहूँगा यार माशाल्लाह से आप लोगों ने इतनी अच्छी बैटिंग बॉलिंग की, इसके पीछे क्या राज है जी? आप यही सब हम जितने भी हैं सारे लगे कराची के प्लेयर हैं, सारे प्रैक्टिस वगैरह करते हैं, हमारा काम ही है, खेलते रहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। इन्होंने एक काफ़ी अच्छी बात की कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट जी, प्रैक्टिस करते रहें आप भी अच्छे हो जाएंगे। और माशाल्लाह से इसी के साथ मैं अलविदा लेना चाहूँगा, और आप लोगों को वंस अगेन बहुत बहुत मुबारक हो जी फाइनल के लिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह। अब हम आपको बताते चलें कि इस टूर्नामेंट में 128 टीमों ने पार्टिसिपेट किया, और आज ये फाइनल मैच बलोच 11 और MF स्पोर्ट्स के दरमियान खेला गया। ये टूर्नामेंट वाली रियासत लसबेला, नवाब ऑफ लसबेला, साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान बाबा जाम मोहम्मद यूसुफ आलियानी मरूम की याद में मुनक़िद किया गया। जहांगीर अमीन लासी बादशाह और उनकी पूरी टीम ने इस टूर्नामेंट को जिस शानदार अंदाज से मुनक़िद किया, और बिलाखिर रमज़ान के अंदर चांद रात को ही इसका फाइनल मुतवक्की हुआ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टीमें और बेहतरीन ऑर्गेनाइजिंग, और ख़ासकर मैं अपने तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमान ख्वाजा मोहम्मद नवाज़ लासी साहब, सोहेल बलूच और फजल खान सरमस्तानी और दीगर तमाम साथियों का, जुबैर अमीन लासी और दीगर साथियों का शुक्रिया अदा कर। तला अफरीदी शाबाश यार, वेल प्लेड तला भाई। बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट तारिक ज़हरी, शाबाश यार, वेल प्लेड। और अपनी टीम को तो फाइनल में नहीं पहुंचा सके, मगर मैंने खुद देखा उन्होंने इस टूर्नामेंट में बड़ी नफीतली बॉलिंग का मुजाहरा किया। बेस्ट बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट तारिक जमील। ओ शाबाश। वेल प्लेड तारिक भाई। आज आ जाएं, इन्होंने टूर्नामेंट में बड़ी बेहतरीन अंपायरिंग की है। शाबाश यार सिराज भाई, गुड अंपायरिंग। मुर्तजा टूर्नामेंट के सेकेंड बेस्ट अंपायर कप्तान फारूक ज़हरी और नासिर मसूद, रनर ट्रॉफी। ये ट्रॉफी खड़ी होने को शाबाश यार, तालियां। हार्ड लक बॉयज, हार्ड लक। रनर टूर्नामेंट की रनर अप टीम जो है MF की टीम अपना था मली भाई भैया। सेकेंड विनर टीम ऑफ द टूर्नामेंट मिस्टर इमदाद मैंगल। शाबाश यार, बलोच 11 के सपोर्टर गए। शाबाश शाबाश शाबाश। क्रिकेट टेबल की क्रिकेट में एक बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा शान है ये। कमेटी के लिए नवाज लासी की जानिब से 20,000 रुपये कैश है, और इसी के साथ हम आप सबसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे इससे बेहतर अंदाज से। वस्सलाम।